MT-15 V2 वर्सेस KTM ड्यूक 200। मेरी कंपनी है जापान की, तेरी कहाँ की है? मेरी कंपनी है ऑस्ट्रिया की। मेरा इंजन आता है 18.4 bhp का। तेरा कितना आता है? मेरा इंजन आता है 24.6 bhp का। यार इसमें तो तूने बाजी मार ली, लेकिन अब सुन, मैं माइलेज देता हूँ 50 से 55 किलोमीटर पर लीटर का। तू कितने का देता है? यार इसमें तो मैं हार गया, क्योंकि मैं 35 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देता हूँ। यार उसमें क्या? चल बता तेरी टॉप स्पीड कितनी है? मेरी टॉप स्पीड 142 किलोमीटर पर आवर। तेरी कितनी है? मेरी टॉप स्पीड 130 किलोमीटर पर आवर। और साथ ही मैं 6 गियर्स के साथ आता हूँ। तू कितने गियर्स के साथ आता है? मैं भी 6 गियर्स के साथ आता हूँ। मेरी प्राइस है 1.68 लाख रुपीज। तेरी कितनी है? मेरी प्राइस है 1.76 लाख से 1.93 लाख रुपीज।